ओम शान्ती 23-1-2024 की साकार मुरली मीठे बच्चे जैसे बाबा स्वीट का पहाड है ऐसे तुम बच्चों को भी स्वीट बाप और वर्षे को याद कर मोस्ट स्वीट बनना है प्रश्ण तुम अभी किस विधी से स्वयम को सेफ कर अपना सब कुछ सेफ कर लेते हो उतर तुम कहते हो बाबा देह सहत या जो कुछ कखपन है हम अपना सब कुछ आपको देते है और आप से फिर वहाँ भविश्य में सब कुछ लेंगे तो तुम से जैसे सेफ हो गए सबी कुछ बाबा की तेजोरी में सेफ कर देते हो यह शिव बाबा की सेफटी बैंक है तुम बाबा की सेफ में रहकर अमर बनते हो तुम काल पर भी विजय पाते हो शिव बाबा के बने तो सेफ हो गए बाकी उचपद पाने के लिए पुरुशार्थ करना है ओम शांती धारणा के लिए मुख्य सार पहला जितना हो सके अंतर मुखो शांत में रहना है जास्ती नहीं बोलना है अशांती नहीं फैलानी है बहुत मीठा बोलना है कोई को दुख नहीं देना है क्रोध नहीं करना है बाहे मुखी बन बुद्धी को धक्का नहीं खिलाना है दूसरा परफेक्ट बनने के लिए इमानदारी से अपनी जाँच करनी है कि हमारे में क्या-क्या खामी है साक्षी हो अपनी चलन को देखना है भूतों को भगाने की युक्ती रचनी है वर्दान प्रकर्ती द्वारा आने वाली परिस्थितियों पर विजय प्राप्त करने वाले पुरुषोत्तम आत्मभव प्रकर्ती द्वारा आने वाली परिस्तितियों पर विजय प्राप्त करने वाले पुरुशोत्तम आत्मभव ब्रामण आत्मा ये पुरुशोत्तम आत्मा है प्रकर्ती पुरुशोत्तम आत्माओं की दासी है पुरुशोत्तम आत्मा को प्रकर्ती प्रभावित नहीं कर सकती तो चेक करो प्रकर्ती की हलचल अपनी और आकर्षित तो नहीं करती है प्रकर्ती साधनों और सेलवेशन के रूप में प्रभावित तो नहीं करती है योगी वप्रयोगी आत्मा की साधना के आगे साधन स्वतह आते हैं साधन साधना का आधार नहीं लेकिन साधना साधनों को आधार बना देती है स्लोगन ज्यान का अर्थ है अनुभव करना और दूसरों को अनुभवी बनाना ज्यान का अर्थ है अनुभव करना और दूसरों को अनुभवी बनाना अव्यक्ति साइलेंस जवारा डबल लाइट फरिष्टा इस्तिती का अनुभव करो सदा अपने को डबल लाइट समझ कर सेवा करते चलो जितना सेवा में हलकापन होगा उतना सहज उड़ेंगे उड़ाएंगे डबल लाइट बन सेवा करना याद में रहकर सेवा करना यही सफलता का आधार है कितना भी आवाज और कितना भी तमोगुडी वातवरन हो लेकिन साइलेंस की शक्ती से वेश्ट व्यर्थ समाप्त होने के कारण बैश्ट स्रिष्ट इस्तिती में इस्तित होने से सदा रैश्ट आराम का नुभाव कर सकेंगे अच्छा उन्शांती आप द्रिष्टी यूही दे ते रहो बाबा सुख सागर में गहरे उतर जाऊं हूँ पल के ना पल भर बंद मेरे इन लहरों को दामन में भर जाऊं आप द्रिष्टी यूही दे ते रहो बाबा